नमस्ते, वाव क्रिएशन चैनल में आप सबका स्वागत है। आज हम बात करेंगे कि छोटे बच्चों को सर्दी हो जाती है और उनके चेस्ट में से ऐसे आवाज आने लगती है। ऐसा लगता है कि जैसे वो सांस ले रहे होते हैं तभी उनके ऐसे धड़कन के साथ में या फिर चेस्ट पर इस तरह से तेज तेज आवाज आती है। तो बच्चे के चेस्ट पर से इस तरह से आवाज आने लगती है क्योंकि वो सर्दी काफी कफ जब बहुत ज्यादा जम गया होता है, जिसके कारण हमें ऐसा लगता है कि वहां पर ऐसे आवाज आ रही है। ऐसा बहुत सारे बच्चों के साथ होता है। थोड़ा सा सर्दी जुकाम होते ही और कई बच्चों को कफ जम जाता है और फिर ऐसे सांस लेते टाइम पे इस तरह की आवाज आती है और हम पेरेंट्स बहुत ज्यादा घबरा जाते हैं कि ये क्या हो रहा है। अगर आप भी इस परेशानी से पीड़ित है तो आपको ये वीडियो जरूर देखना चाहिए, शायद आपके कुछ काम आ जाए। लेकिन अगर वीडियो पसंद भी आता है तो इसको लाइक जरूर करें, नए दर्शक सब्सक्राइब करें और इसे शेयर करें। छोटे बच्चों को कभी भी आप देखेंगे कि बहुत जल्दी बीमार हो जाते हैं। उनका इम्यूनिटी सिस्टम बहुत ज़्यादा कमज़ोर होता है, उनको सर्दी बहुत ज़्यादा हो जाती है और फिर चेस्ट में से इस तरह से आवाज़ आती है। उसके लिए ऐसे छोटे छोटे से कुछ उपाय हैं जो आप कर सकते हैं और बच्चे को कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा, बच्चा बिल्कुल राहत फील करेगा। ये छोटे से उपाय अगर आप पेरेंट्स करते हैं तो आपके बच्चे बिल्कुल स्वस्थ हो जाएंगे। तो ये छोटे से मैं उपाय आज आपको बता रही हूँ, करना भी बहुत ही आसान है और आप इस तरह से जब भी चेस्ट पे आवाज आने लगे तो आप तुरंत इस चीज को करने लगे ताकि आगे जाकर बच्चा ज्यादा बीमार ना हो, यानी कि निमोनिया होना हो, बच्चे को ज्यादा बुखार ना आए, क्योंकि सर्दी जुकाम होने के बाद बच्चों को फीवर आ जाता है या फिर बच्चे को और कोई दूसरी समस्या हो जाती है। तो अगर आप चाहते हैं कि उसे हल्का सा सर्दी जुकाम हुआ है तो उसके लिए आप मेरे दूसरे वीडियो देख सकते हैं जिसमें मैंने साफ बताया है कि कौन कौन से छोटे मोटे उपाय हैं जो बच्चों के लिए हमेशा करते रहना चाहिए। और अभी हम बात करेंगे कि सीने में बहुत ज्यादा आवाज आती है, कफ बहुत ज्यादा जम चुका है बच्चों के, उसके लिए हमें कौन कौन से उपाय अपनाने चाहिए। जब भी आपको लगे कि बच्चा सांस लेते टाइम दिक्कत हो रही है, उसको इस तरह से आवाज आ रही है चेस्ट में से, तो आपको एक कटोरी में सरसों का तेल लेना है, उसमें 2 या 4 कली लहसुन की डालनी है, उसे थोड़ा सा गर्म करना है, यानी कि लहसुन जल जाए उतना उसे गर्म करना है। फिर उसे ठंडा कर लेना है, यानी कि इतना ठंडा भी नहीं करना, गुनगुना रखना है। और फिर अपने हाथों में उस तेल को अच्छे से लेना है। अगर आपके हाथ पे वो ज्यादा गर्म ना लगे तब उसके चेस्ट पे आपको हल्के हाथ से बिल्कुल मसाज करनी है। इस तरह से आप 2 या 3 बार दिन भर में कर सकते हैं, जिससे बच्चों को काफी आराम मिलेगा, वो सांस भी अच्छे से ले पाएगा। लेकिन एक बात हमेशा ध्यान रखें कि जब भी आप सरसों का तेल इस तरह से गर्म तेल की मसाज दे बच्चों को तो उसे फुल आस्तीन के कपड़े पहनाए, ऐसी में बिल्कुल ना सुलाए, पंखे के जस्ट नीचे ना सुलाए। अगर गर्मी का मौसम है तो आप कूलर के सामने भी ना सुलाए। तो ये छोटा सा सावधानी भी आपको जरूर रखनी होगी, तभी वो कुछ असर करती है दवा। तो ये मैं भी कुछ इसी तरह करती हूँ। अगर थोड़ा सा भी सर्दी जुकाम होता है तो मैं इस तरह से प्रयोग करती हूँ। लेकिन अगर बच्चे के चेस्ट में से भी इस तरह से आवाज आती है तो आप लहसुन डालेंगे, जिससे कि बच्चों का बिल्कुल छाती में जो भी दर्द या उसके सूजन आई है अंदर या फिर किसी भी कफ बहुत ज्यादा जम गया है तो बिल्कुल सही हो जाएगा। तो हल्के हाथ से मसाज करनी है, ज्यादा तेज भी नहीं करनी है। फिर थोड़ा पीछे भी आप पीठ पर भी अच्छे से मसाज कर दीजिए, जिससे कि बच्चे की सर्दी अच्छे से निकल जाए। तो सरसों का तेल आप बच्चों की मसाज कर सकते हैं, जिससे बच्चे को काफी आराम मिलेगा। उसके जो सीने में से जो आवाज आती है वो धीरे धीरे कम। जब भी बच्चे को इस तरह से आवाज आती है सीने में तो आप ये बात ध्यान रखिए कि कफ बहुत ज्यादा जम गया है। अगर बच्चा ऐसे में उल्टी भी कर दे तो आप बिल्कुल भी घबराए नहीं, क्योंकि बच्चों का कफ अगर गले में जमता है तो वो उल्टी होने के बाद कफ निकल जाता है। बहुत सारे बच्चों को इस तरह होता है कि कफ जमने के बाद में वो कुछ खाना पीना पसंद नहीं करते और उनको उल्टी भी हो जाती है। लेकिन उल्टी होना एक के लिए अच्छा होता है, जिससे कि सारा कफ जो है वो निकल जाता है। तो पेरेंट्स बिल्कुल भी घबराए नहीं क्योंकि उसे उल्टी हो गई है तो आप क्या करें, इस तरह से घबराने की जरूरत नहीं है। अगर कफ जम रहा है तो उल्टी होती है तो अच्छा है कि कम से कम उसका जो कफ है वो निकल रहा है। आप उसे इस तरह से जब भी पानी की मांग करे बच्चा तो उसे आप थोड़ा गुनगुना पानी ही पिलाने के लिए दें, ताकि बच्चे का जो भी कफ जमा है, सर्दी पकड़ी है, वो बिल्कुल सही हो सके। तो जब भी आप बच्चे को सर्दी जुकाम भी होता है या फिर अगर सीने में इस तरह से आवाज आती है तो बच्चे को आपको गुनगुना पानी पिलाना है। आप थोड़ा सा सरसों का तेल ले सकते हैं और उसके अंदर आप थोड़ा सा विक्स मिक्स कर सकते हैं। बच्चों के लिए वो मसाज देना भी बेहतर होता है। अगर बहुत ज़्यादा सीने में से आवाज़ आ रही होती है, कफ बहुत ज़्यादा जम गया है, तो विक्स उसका काम करती है वो दवा के रूप में। तो वहाँ पर अगर हम सरसों के तेल में विक्स मिक्स करके उस जगह पे लगाते हैं तो बच्चों को काफ़ी हद तक आराम मिलता है। तो ये उपाय भी आप कर सकते हैं, इससे कोई नुकसान नहीं होएगा। लेकिन बस छोटी सी सावधानी आपको रखनी कि जब भी आप किसी गर्म चीज़ से मसाज करें तब आपको उसे बच्चे को ठंडे में नहीं रखना है।
तो छोटा सा ध्यान तो आपको जरूर रखना चाहिए। और बहुत ही ज्यादा अगर चेस्ट में से आवाज आ रही है तो आपको डॉक्टर से जरूर कंसल्ट करना चाहिए, क्योंकि वह धीरे धीरे बढ़ करके और फिर निमोनिया का रूप ले लेता है। तो इस तरह से बच्चे के सीने में से आवाज आए तो आप उसे हल्के में बिल्कुल ना लें, उसका पूरा इलाज करें, उसका पूरा ध्यान रखें। बच्चा बीमार होता है तब बहुत ज्यादा चिड़चिड़ा हो जाता है, उसे खाने पीने में भी बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है और बच्चों को प्यार की ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो आप हमेशा इस बात का ध्यान रखें और थोड़ा सा तुलसी का रस निकाल के शहद के साथ में वो भी आप बच्चों को चटा सकते हैं, जिससे कि बच्चे का कफ अगर कितना भी जमा हुआ होगा तो वो निकल जाएगा। तो ये कुछ छोटे छोटे से उपाय थे जो मैंने आज आपके साथ शेयर किए। अगर वीडियो पसंद आता है तो इसको लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। लाइक करने से मुझे कुछ मिलता नहीं है, लेकिन जो सबसे अच्छी चीज़ मिलती है कि मुझे मेरा शक्ति मिलती है कि हाँ लोग पसंद कर रहे हैं, तो मुझे वीडियो बनाने का मजा आता है। तो अगर आपको अच्छा लगता है तो इसको लाइक जरूर करें। थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।